फ्रेंड्स, फिर से नीरज टेक्निकल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अपने नाम से रिंगटोन कैसे डाउनलोड करें गूगल से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे वीडियो पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑप्शन दबा देना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन गिरता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले गूगल पर जाएंगे। तो यहाँ पे गूगल पर सर्च करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे FDMR लिखकर सर्च कर दीजिएगा। तो सर्च कर देते हैं। उसके बाद आ गया FDMR नेम रिंगटोन। तो इस पर क्लिक करिएगा। तो इस पर क्लिक कर देते हैं। तो खुल गया। तो यहाँ पे सर्च मारेंगे अपना नेम। तो यहाँ पे क्लिक करके अपना नेम लिख देते हैं। जैसे यहाँ अपना नेम लिख देते हैं। तो आगे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा रिंगटोन आ गया, बहुत सारा। तो जैसे हम इस पर क्लिक कर देते हैं, नीचे आइएगा तो डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा। तो इस पर क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करिएगा। नीरज राज प्लीज फोन उठाइए। देखिए इस 3 डॉट पर क्लिक कीजिएगा तो डाउनलोड होगा। इस पर 3 डॉट पर क्लिक करके उसके बाद डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। तो देखिएगा हमारा डाउनलोड हो रहा है। इस तरह से आप किसी भी के नेम से डाउनलोड कर पाएंगे रिंगटोन।